वेलकम टू अनदर वीडियो। तो आज सलाद की हम लोग जो है वो पिकिंग कर रहे हैं। हमने जो है वो बर्गर बनाने हैं, इसलिए हम सलाद के पत्ते तोड़ रहे हैं। देखें, ये हमने जो है वो 20 अक्टूबर को लगाया था इसका सीड सलाद का, ठीक है। और आज जो है वो 8 दिसंबर है। ऑलमोस्ट ये जो है वो 1.5 महीने की हमारी सलाद है। तो मेरी बेटी को भी सलाद बहुत पसंद है। चलिए आपको एक क्विक नज़र जो है वो मैं अपने गार्डन की सैर करवाती हूँ। बहुत ज़्यादा वेजिटेबल्स मैंने लगाई हुई हैं। ये देखें, ये मैंने मेथी लगाई हुई है, मेथी लगाई है, ठीक है। इसे फिनोग्रीक भी कहते हैं। काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है मेरी मेथी की जो फसल है। ये देखें, ये शलजम लगाए हुए हैं, ठीक है। ये शलजम है। चलिए आपको अच्छे से विज़िट करवाती हूँ। ये भी मेथी लगी हुई है, ये शलजम है, ये गाजरें हैं, ठीक है। और ये जो है ये मटर लगे हुए हैं, ये देखें। और उसके बाद फिर ये देखें, ये मूली लगी हुई है और ये शलजम लगी हुई है। इनकी अभी हमने थिनिंग करनी है, ठीक है। आगे फिर मटर लगे हुए हैं। तो शानजे जो है वो पिकिंग कर रही है। ये देखें, ये भी मटर लगे हुए हैं। मटरों पे जो है वो फ्लावरिंग आ गई है। इस दफ़ा इतनी ज़्यादा सर्दी नहीं पड़ी, तो इसलिए थोड़ी सी फसल जो है वो मटर की सब किसानों की भी इफ़ेक्ट हुई। और ये देखें, ये आलू लगे हुए हैं। ये हमने जो है वो लगाए थे 1 नवंबर को। 1 नवंबर को हमने लगाए थे। ये जो है वो 38 दिन के हमारे जो है वो आलू के प्लांट्स हैं। इनके नीचे जो है वो आलू बनेंगे, ठीक है। और ये हमने टमाटर की नर्सरी लगाई हुई है, ठीक है। ये यहाँ तक आलू लगे हुए हैं। फिर ये गाजरें हैं, अगेन ये पालक है, ठीक है। ये हमने कल ही नर्सरी लगाई है, टमाटर की कल ही नर्सरी लगाई है। ये हमने प्याज लगाए हुए हैं, ठीक है। प्याज का हमने सीड बनाना है। ये थोड़ी सी अगेन पालक हमें बहुत पसंद है, इसलिए हमने पालक लगाई है। और ये देखें, हमारा धनिया कितना बड़ा बड़ा हो गया। ये देखें, धनिया हमारा हार्वेस्टिंग के काबिल है, ठीक है। हम जब भी सालन बनाते हैं तो हम यहीं से जो है वो धनिया लेते हैं। और ये हमारा लहसुन है, ठीक है। ये हमने 2 छोटे छोटे क्यारे लहसुन के लगाए हुए हैं, ठीक है। और ये देखें, ये फिर हमने पालक लगाई है, ये। और साथ में गोभी है। गोभी पे भी फूल नहीं आए। और ये हमने मिर्चों के पौधे लगाए हुए हैं। और ये फिर ये मेथी के हैं। तो मेरा किचन गार्डन आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और काफ़ी हेल्दी आपको जो है वो वेजिटेबल मिल जाती है, बड़ा ही अच्छा लगता है। एक तो आपकी हेल्थ के लिए भी अच्छा है और इसके मेंटल हेल्थ के लिए भी अच्छा है कि आपकी सब्जियों में जब आप उनकी केयर करते हैं तो आपका माइंड डाइवर्ट होता है और फ्रेश रहता है। इसके अलावा जो है वो काफ़ी ज़्यादा महंगाई है, तो आपको जो है सस्ती जो है वो सब्ज़ी अवेलेबल खालिस, क्योंकि इसमें जो है वो ज़्यादा फर्टिलाइज़र यूज़ नहीं किया जाता और ना ही ज़्यादा स्प्रे किया जाता है। अभी तक मैंने कोई भी केमिकल स्प्रे जो है ना अपनी क्रॉप पे नहीं किया, ठीक है। ये आलू भी हैं, ये मटर लगे हुए हैं, ये साइडों पे भी मैंने शलजम लगाए हैं। तो अभी तक मैंने कोई जो है ना केमिकल स्प्रे नहीं किया। मूली शलजम है, ये तो उगाना इतना आसान है कि हर कोई मूली शलजम उगा सकता है। इसके अलावा पालक उगाना बहुत आसान है। मेथी भी आपने बीज लगा देना है, स्प्रे वगैरह की ज़रूरत नहीं है। स्पेशली मूली शलजम तो आप लगा दें, किसी बच्चों को कह दें वो भी लगा लेगा, ठीक है। मूली शलजम लगाना बहुत ज़्यादा आसान है। इसके अलावा मटर जो है ये ज़रा आपको एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है। आलूओं के लिए भी एक्सपीरियंस चाहिए, लेकिन आप मूली शलजम ज़रूर लगाएं, ठीक है। टमाटर भी जो है इसमें भी एक्सपर्टीज चाहिए। और गाजरें जो है ना, इनके ऊपर भी कोई बीमारी वगैरह नहीं आती, तो आप गाजर भी जो है ना वो भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। पालक की हमने हार्वेस्टिंग कर ली है, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका। सर्दियां आ गई हैं, दिसंबर का महीना है, काफ़ी ज़्यादा सर्दी पड़ने लग गई है। और देखिए घास भी अब सूखना स्टार्ट हो गई है। ये मेरा छोटा सा गार्डन है, चले आपको विज़िट करवाते हैं कि इसमें क्या क्या लगा हुआ है, ठीक है। इसमें ये गुलाब का पौधा है और मौसम क्योंकि पतझड़ का स्टार्ट हो गया है और इसकी हमने ट्रिमिंग भी की हुई है, इस वजह से जो है वो अभी इसके ऊपर फ्लावर्स नहीं है। हमने इसकी ट्रिमिंग करवा दी है। जब पतझड़ का मौसम होता है तो अक्सर जो हम प्लांट्स होते हैं उनकी ट्रिमिंग करवा देते हैं। और ये लेमन का प्लांट लगा हुआ है, ठीक है। और इसके ऊपर काफ़ी अरसे से जो है वो जुलाई से ही लेमन लग रहे हैं। हम लोगों ने ग्रीन लेमन भी तोड़े हैं, ठीक है। अब येलो लेमन है इसके ऊपर, ये देखें काफ़ी ज़्यादा लेमन है। और आज पानी लगाया है, ठीक है।
ये देखिए सारा पानी लगाया हुआ है। इसके अलावा जो है मैं ये ग्राउंड में भी पानी लगा रही हूँ ताकि घास अच्छी सी उग जाए। ठीक है, वो देखेंगे पाइप लगा हुआ है। ठीक है, पाइप के थ्रू सारा पानी जो है वो इसके अंदर भर जाएगा, फिर अच्छी सी घास आ जाएगी। ठीक है, इसके बाद ये मोतिया का फूल है। आप उर्दू में इसे मोतिया कहते हैं, पता नहीं जैस्मीन से कहते हैं इंग्लिश में, मुझे एग्जैक्ट नहीं पता। और इसकी भी हमने ट्रिमिंग करवाई हुई है। जैसे फेवरेबल वेदर आएगा जब, तो इस दोबारा से इसकी शाखें जो है वो निकलेंगी और फूल दोबारा आ जाएगा। ठीक है, और ये शहतूत का पौधा है। ये देखें, ये शहतूत का पौधा है। इसके ऊपर जो है वह शहतूत लगते हैं। ठीक है, जो काफ़ी जूसी और यमी होते हैं। ठीक है, और ये बाउंड्री के लिए जो है वह बाउंड्री के लिए हमने सिट्रस के कुछ प्लांट्स हैं, लेकिन ये अभी छोटे हैं, इनके ऊपर भी फ्रूटिंग या फ्लावरिंग स्टार्ट नहीं हुई। इसके अलावा इनकी भी जो है वो ट्रिमिंग कर दी है। ये देखें, इनकी भी ट्रिमिंग हुई है। और ये देखें, इसकी हमने ट्रिमिंग नहीं की है, ये ना शहतूत की है, ताकि शहतूत के ऊपर भरपूर किस्म के जो है ना वो शहतूत लगे। और इसके बाद ये अंजीर का है, जिसे फिग भी कहते हैं, अंजीर का प्लांट है। ठीक है, ये आगे नीम का पौधा लगा हुआ है। ठीक है, अगेन ये हरी भरी सी जो बाउंड्री है गार्डन की, ये देखें हरी भरी सी। ये पोर्शन मुझे बड़ा ही अच्छा लगता है। ये जो इतना सा पोर्शन है, ग्रीन सी जो है वो बाउंड्री है। ठीक है, मुझे इस, अगर आपको पता है कमेंट में बताना ये कौन सा दरख्त मैं आपको दिखाती हूँ। ये बाउंड्री जो है वो कौन से दरख्त से मिलके, ये काफ़ी ज़्यादा दरख्त साथ साथ लगे हुए हैं। ठीक है, हम इनके ऊपर से जो है वो प्रूनिंग करवा देते हैं, प्रूनिंग ट्रिमिंग वगैरह करवा देते हैं। ठीक है, ये आपने बताना ये कौन से प्लांट्स है। इसके अलावा ये एक प्लांट है। ठीक है, तो जैसे ही सर्दी आना स्टार्ट हुई तो काफ़ी ज़्यादा प्लांट्स की हमने जो है ना प्रूनिंग करवा दी। ये फिर एक, ये देखें, ये बकाइन का है प्लांट। इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं आपने कमेंट में ज़रूर मुझे बताना है। ठीक है, और ये देखें, ये कितना खूबसूरत पौधा है, बट ये जो सारे फ्रूट से भरा हुआ है, फ्रूट से भरा हुआ तो है, लेकिन ये जो है ना इसको हम बोलते हैं सोर लाइम, ये खट्टी से बोलते हैं उर्दू में। और इसके ऊपर ये जो माल्टे मौसमी वगैरह के जो है ना पौधे की पेवंदकारी यानी कि की जाती है। ठीक है, इसके ऊपर ही इसका जो है वो रूट स्टॉक इस्तेमाल करते हैं, रूट स्टॉक। और साइन जो है वो ऊपर जो है वो जो हमने प्लांट लगाना ऑरेंजेस का, इसके अलावा ग्रेप फ्रूट्स का वो ऊपर लगा देते होते हैं। ठीक है, क्योंकि ये काफ़ी डिजीज रेजिस्टेंट होता है। नंबर ऑफ फ्रूट्स भी देखिए इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा होते हैं। ठीक है, ये बाकी और बाउंड्री पे प्लांट्स हैं। ठीक है, ये सेम प्लांट वैसा ही है जैसे वो उधर लगा हुआ है। ठीक है, लेकिन इसकी भी ट्रिमिंग कर दी गई है। और ये भी जो है वो वॉल है। पानी जो है वो अभी थोड़े से पोर्शन में लगा है घास को। ठीक है, जैसे ही फुल भर जाएगा तो कुछ दिन तक जो है ना वो घास उगना स्टार्ट हो जाएगी। फिर मैं लॉन मूवर से जो है इनकी घास जो है वो उसकी हम ट्रिमिंग करेंगे। ठीक है, तो फिर एक खूबसूरत सी ग्रीन कारपेट की तरह जो है वो एक लुक आएगी। ठीक है, और गार्डन इम्प्रूवमेंट के लिए अगर आप कुछ प्लांट सजेस्ट करना चाहें या कुछ और आप कहना चाहें तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, वीडियो पसंद आए लाइक करें, सब्सक्राइब करें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। इसके अलावा जो है हमने इन प्लांट्स के लिए जो है ना लास्ट जो पिछले हफ्ते हमने लगाया था पानी, उसमें मैंने NPK डाली थी, NPK 2020। NPK 2020 है वो वेजिटेटिव ग्रोथ के लिए बड़ी अच्छी होती है। और चूँकि डिफरेंट तरह की बाउंड्रीज लगी हुई हैं तो मैं चाह रही थी कि लश ग्रीन किस्म की बाउंड्री है, तो वही आप देख लें कि बाउंड्री कितनी हरी भरी है। ठीक है।